बाय दीदी। अरे शानू तो कहाँ जा रही है? थोड़ी देर में आ रही है, परेशान क्यों हो रही है? लेकिन शानू तूने टेबल क्यों गिरा दी? आज तो सारी चॉकलेट खा जाऊंगी। हाँ, तुझे क्या लगता है मैं नीचे नहीं आ पाऊंगी? देखना, तेरी चॉकलेट खत्म होने से पहले मैं नीचे पहुँच जाऊंगी। हेलीकॉप्टर की आवाज। शानू जल्दी ऊपर आ, पर्पल कलर का हेलीकॉप्टर आया है। कहाँ है दीदी? वो देख। कहाँ है? मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा। अरे उधर क्या देख रही है? इधर देख। 哎呦我的妈！